दोस्तों आज का जो हमारा प्लान है वो है 3 मरला सिंगल स्टोरी। अगर आप घर बनवाते हैं ग्रे स्ट्रक्चर अच्छी क्वालिटी के A+ क्वालिटी का तो उसमें क्या लागत हो। मेरा नाम है मोहम्मद तारिक और आप देख रहे हैं T&K कंस्ट्रक्शन कंपनी यूट्यूब चैनल। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें। चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी से कीजिएगा। वीडियो का आगाज करते हैं। सबसे पहले हमारे पास बुनियाद, अगर बुनियाद की खुदाई 2 फुट होगी तो मार्केट के अंदर जो इसका रेट है 16 रुपए पर स्क्वायर फुट के हिसाब से जो बनेगा 30,000। उसके बाद है अव्वल ईंट जो हमारी इस्तेमाल होगी 3 मरला सिंगल स्टोरी में 28,000 ईंट इस्तेमाल होगी। मार्केट के अंदर जो इसका रेट है 18 रुपए पर ईंट के हिसाब से जो बनेगा 5,04,000 रुपये। उसके बाद है सीमेंट डीजी या मैपल 260 बोरी हमारी सीमेंट की इस्तेमाल होंगी। मार्केट के अंदर जो सीमेंट की प्राइस है 1450 रुपए जो बनेगा 3,77,000 रुपये। उसके बाद है सरिया 6 ग्रेड RCC लेंटर डालने में हमारा जो बॉक्स बनेगा 7x7 का बनेगा। तो इसमें जो मुकम्मल हमारा सरिया इस्तेमाल होगा 950 kg हमारा सरिया इस्तेमाल होगा। मार्केट के अंदर जो सरिया की प्राइस है 240 रुपये पर kg के हिसाब से जो बनेगा 2,28,000 रुपया। उसके बाद है बजरी मरगला 450 क्यूबिक फुट हमारी बजरी इस्तेमाल होगी। मार्केट के अंदर जो बजरी की प्राइस है 180 रुपए पर क्यूबिक फुट के हिसाब से जो बनेगा 81,000 रुपया। उसके बाद है प्लॉट में भर्ती 3 या 4 फुट अगर कस्सू के साथ आप फिलिंग करते हैं तो इसका जो मुकम्मल हमारा खर्चा होगा 70,000 रुपया। उसके बाद है टर्माइट स्प्रे की जो हमारी बोतलें इस्तेमाल होंगी 4 अदद होंगी। मार्केट के अंदर जो इसका रेट है 2500 रुपया पर बोतल के हिसाब से जो बनेगा 10,000 रुपया। उसके बाद है सेफ्टी ग्रिल हमारी 4 अदद इस्तेमाल होंगी। मार्केट के अंदर जो इसका रेट है 370 रुपये से लेकर 400 रुपया पर स्क्वायर फुट के हिसाब से जो बनेगा 28,000 रुपया। उसके बाद है चुकाट 16 गेज के अंदर चुकाट जो हमारी इस्तेमाल होंगी 5 अदद हमारी चुकाट इस्तेमाल होंगी। मार्केट के अंदर जो एक चुकाट की प्राइस है 9,000 रुपया जो बनेगा 45,000 रुपया। उसके बाद है मेन गेट, एक अदद हमारा मेन गेट इस्तेमाल होगा। मेन गेट की जो प्राइस मार्केट के अंदर चल रही है 1000 रुपये से लेकर 1200 रुपये पर स्क्वायर फुट के हिसाब से है तो ये बनेगा 55,000 रुपये। उसके बाद रेत रावी जो हमारी इस्तेमाल होगी 800 क्यूबिक फुट इस्तेमाल होगी। मार्केट के अंदर जो रेत रावी की प्राइस है 55,000 रुपये पर क्यूबिक फुट के हिसाब से जो बनेगा 44,000 रुपया। उसके बाद रेत चनाब जो हमारी इस्तेमाल होगी 500 क्यूबिक फुट इस्तेमाल होगी। मार्केट के अंदर जो इसका रेट है 75 रुपये पर क्यूबिक फुट के हिसाब से जो बनेगा 37,000 रुपया। उसके बाद है रोड़ी या बजर जो हमारा इस्तेमाल होगा 350 क्यूबिक फुट इस्तेमाल होगा। मार्केट के अंदर जो बजर की प्राइस है 100 रुपये पर क्यूबिक फुट के हिसाब से जो बनेगा 35,000 रुपये। उसके बाद बिजली का अगर आप अच्छी क्वालिटी का काम करवाते हैं तो इसमें जो हमारा मुकम्मल खर्चा होगा वो होगा 70,000 रुपया। उसके बाद सेंट्री का अच्छी क्वालिटी का अगर आप काम करवाते हैं तो इसमें हमारा जो मुकम्मल खर्चा होगा वो होगा 90,000 रुपये। इसमें हमारा सेंट्री का खर्चा होगा। उसके बाद छत की टाइल 1700 हमारी टाइल इस्तेमाल होगी। मार्केट के अंदर जो टाइल की प्राइस है 14 रुपये से लेकर 16 रुपये तक है। जो इसमें मिट्टी की जो हम लोग पैसे ऐड करेंगे तो ये बनेगा 35,000 रुपये। उसके बाद ठेकेदार की लेबर 700 हमारा स्क्वायर फुट हमारा कवर एरिया बनता है। मार्केट के अंदर जो इसका रेट है वो 400 रुपये से लेकर 450 रुपये पर स्क्वायर फुट के हिसाब से जो बनेगा 3,15,000 रुपया। उसके बाद मोटर पंप का जो हमारा 250 फुट अगर आप बोर करवाते हैं तो मोटर पंप में जो हमारा मुकम्मल खर्चा होगा वो 70,000 रुपया। उसके बाद साइड पे चौकीदार की तो 1 महीने की तनख्वाह बनती है 12,000 रुपया। तो इसमें जो हमारा 3 महीने का हमारा टाइम इसमें इस्तेमाल होगा तो 36,000 इसमें मुकम्मल हमारा खर्चा होगा। इसमें जो 3 मरला सिंगल स्टोरी में जो हमारा अगस्त के महीने 2025 के अंदर जो खर्चा होगा 21,60,000 रुपये इसमें मुकम्मल खर्चा होगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी से कीजिएगा। अगर कुछ पूछना चाह रहे हैं कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। अगर आप ग्रे स्ट्रक्चर या मुकम्मल फिनिशिंग पंजाब के अंदर कहीं भी करवाना चाह रहे हैं तो हमारे व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करके आप ये भी सर्विस हमसे हासिल कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक इजाज़त दीजिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।